Thank you.
बाबा
सी बात की बड़ी है, शर्म आती है भला तुमको बताऊं कैसे, ये तमाचों के निशान तुमको बताऊं कैसे, तुम न पहचान सकोगे देख कर मुझे वो कहोगे क्या मेरी जाना यही है। आपके सोग में तारीख न देखा गया घर, आज दरवाजे पे आके लगा दिया कर, बाबा जाबाद तुम्हारी देख के घर में हमारे रोशनी कैसी हुई है। ना रख अब चादर बाजू पे तू नीले दाग छुपाने, जरा किधर शर्माने, ना रख अब चादर बाजू पे तू नीले दाग छुपाने, जरा किधर शर्माने, ना रख अब चादर बाजू पे तू नीले दाग छुपाने, जरा भी ना शर्माने, तेरे नाना का ये रोजा है कोई भूखा शाम गिराने, जरा भी ना शर्माने, ना रख अब चादर बाजू पे तू नीले दाग छुपाने, जरा भी ना शर्माने। बात पे तुझसे रूठ गए
Yeah.
Thank you.
Oh,
माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। अब तक मेरी आंखों से वो मंजर नहीं जाता, गर्दन से तेरी खून टपकता रहा बेटा, रूमाल भी बंधा ना गया तेरे गले पर, हाय हाय अली अस गए। माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। जिस तीर से नाके को गिराते हैं जमी पर, वो तीर लगा नन्ने से हलकुम पे आकर, तुम खून उगलते रहे बाबा से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। तुम मर गए ये बात वो अब तक नहीं मानी, जिद करती है भाई को पिलाऊंग में पानी, को जाली मकतल में खड़ी है तेरी ख्वाह, हाय हाय अली अस गए। माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। मजबूर थी घर में मेरे पानी ही नहीं था, वरना तो दुला देती मैं ये खूब भरा चेहरा, दादी से शिकायत नहीं करना मेरी जाकर, हाय हाय अली अस गए। माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। मारा है सितमगार ने सकीना को तमाचा, गाजी की तरह तुमसे भी देखा नहीं जाता, बंदा के किए रोते हो तुम नौके सीना पर, हाय हाय अली अस गए। माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए। सर इसलिए नेजे से गिरा देते हो अपना, गोदी में मेरी आना है शायद तुम्हें बेटा, लेकिन है बंदे हाथ उठा सकती नहीं सर, हाय हाय अली अस गए। माँ कहती थी जलते हुए झूले से लिपट गए, हाय हाय अली अस गए।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسول الثقلین محبوب والمشرقین والمغربین جد الحسن والحسین ابی القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين على لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم نادي علي مظهر العجائب تجده أونا لك في النوائب كل هم وغم من سين جلي بعظمتك يا الله يا الله يا الله بنبوتك يا محمد يا محمد يا محمد بولايتك يا علي يا علي يا علي بسم اللہ الرحمن الرحیم یا مولا تی فاطمہ کی سنی صلوات پر محمد و آل محمد سن 61 ہجری 11ویں محرم کو جس قافلے کو اسیر بنا کر کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام لے جایا گیا تھا اور پھر شام کے قید خانے میں جنہیں قیدی بنا کر ایک سال تک رکھا گیا تھا ان قیدیوں کو ایک سال بعد جب رہائی ملی یزید نے مولا سجاد سے کہا کہ اب آپ کو رہائی دی جاتی ہے آپ چاہے کربلا جائے چاہے مدینہ لوٹے مولا سجاد نے کہا ایسے نہیں ہماری کچھ شرطیں ہیں وہ تو پوری کر دے ہم واپس چلے جائیں گے یزید نے کہا کیسی شرطیں مولا سجاد کہتے کہ پہلی شرط یہ ہے کہ ہمارے شہدا کے سروں کو واپس کر دے دوسری شرط یہ ہے کہ تبرکات جو لوٹے تھے انہیں واپس کر دے اور تیسری شرط یہ ہے کہ ہمیں یہیں ایک مکان خالی کر دے تاکہ ہم حسین پر رو سکے ابھی تک ہم نے جی بھر کے حسین کو رویا نہیں ابھی تک ہم نے جی بھر کے حسین کا ماتم نہیں کیا پھر ایک مکان خالی کر دیا گیا بی بی کو رونے کے لیے ساری بیبیاں زمین پہ بیٹھ کے گریہ کر رہی تھی کوئی مصائب پڑنے والا نہیں تھا کوئی بیبی آواز دیتی تھی واہ حسینہ ساری بیبیاں رونے لگتی تھی پھر جب خاموش ہوتی تھی تو کوئی بیبی آواز دیتی تھی واہ علی اصغرا ساری بیبیاں ماتم کرنے لگتی تھی پھر کوئی آواز دیتی تھی واہ علی اکبرا واہ قاسمہ واہ عباسا بس شہدا کے نام لیتے جاتے تھے مصائب ذہن میں آتے جاتے تھے کسی کا جیتے جی پامال ہوا لاشا ذہن میں آتا تھا کسی جوان کا اپنے باپ کے سامنے میدان میں ایڑیا رگڑنا ذہن میں آتا تھا کسی کے ہاتھوں کے بغیر گھوڑے سے منہ کے بل زمین پہ آنا ذہن میں آتا تھا کسی کے گٹتے گلے پہ پہلو شکستہ ماں کا ہاتھ رکھنا ذہن میں آتا تھا اور ایک بی بی کو اپنے 6 مہینے کا چاند اس کا ننا سا گلا ارملا کا وزنی تیر یاد آتا تھا لو زاداروں اب تبرکات واپس آنے شروع ہوئے پہلے پہلے چادر تطہیر آئی بی بی زینب آگے بڑی کہا لاؤ میری ماں کی چادر مجھے واپس دے دو ساری بیبیوں کی چادر آئی ام رباب کی آئی جناب لیلہ کی آئی جناب فروا کی آئی سب بیبیوں کی چادر آ چکی بس اتنے میں ایک پہلو شکستہ بی بی کی 2 چھوٹی چھوٹی بالیاں آئی ساری بیبیوں نے جناب رباب کی سمت دیکھا بی بی رباب تڑپ کے آگے بڑی بالیوں کو لیا رو کے کہا جس کی یہ بالیاں ہے اب وہ نہ رہی وہ منہ پہ تماچے کھا کے زندان کے کونے میں آرام کر رہی ہے اتنے میں کوئی ایک انگوٹھی لے کے آیا جناب زینب نے امام سجاد سے پوچھا بیٹا سجاد یہ انگوٹھی کس کی ہے بیٹا سجاد یہ انگوٹھی کس کی ہے کہا پھوپھی یہ میرے بابا کی انگوٹھی ہے جب ملعون بابا کی انگوٹھی اتار رہا تھا بابا کی انگلی سے انگوٹھی اتر نہیں رہی تھی اس ملعون نے 3 دفعہ کوشش کی مگر انگلی سے انگوٹھی نکلی کوئی نہیں پتا کرو جو انگوٹھی پہنی جائے وہ اتر بھی تو جاتی ہے حسین کی انگلی سے انگوٹھی اتری کیوں نہیں حسین کی انگلیاں بھی اتنی زخمی تھی کہ انگوٹھی
उनकी उतरने न पाई। इमाम सज्जाद बीबी ज़ैनब से कहती है, फूफी अम्मा, फिर उस मलून ने कयामत कर दी। फिर वो मलून कहीं से दो पत्थर उठा के ले आया, एक पत्थर नीचे रखा, उस पत्थर पर मेरे बाबा हुसैन का हाथ रखा, उस पर एक खंजर रखा और दूसरे पत्थर से ऐसा वार किया, उंगली भी ले गया, अंगूठी भी ले गया। बस हजारों तबरुकात आ चुके। अब एक मरतबा शहदा के सरों को लाया गया। सबसे पहले जनाब अली अकबर का सर आया। जनाब उम्मे लैला आगे बड़ी गाल, लाओ मेरे बेटे का सर मुझे दे दो। बीबी ने कहा, अकबर तेरे बगैर जीना माँ के लिए बड़ा मुश्किल हो गया है। इतने में एक सर आया। जनाब उम्मे फरवा आगे बड़ी, कहा कासिम, जब आप खेमे से गए थे आपके चेहरे पर घोड़ों की टापों के निशान न थे। बस इतने में एक सर आया जिसे नैजे से नहीं उतारा गया, जिसे एक थैले में से निकाला गया। बीबी कुलसुम आगे बड़ी, कहा लाओ अब्बास का सर मुझे दे दो। अब दो सर और आए। सारी बीबियों ने जनाब ज़ैनब को देखा। बीबी ज़ैनब आगे न बढ़ी। पूछने वालों ने पूछा, क्या इन बच्चों की माँ मर गई है। जब बार बार पूछने में आया, बीबी फिजा आगे बढ़ी, कहा ये दो सर मुझे दे दो, ये मेरी आका जादी के बेटे हैं। कहा बीबी बेटों से आखिरी दफा विदा तो कर लीजिए। कहा मैं अली की बेटी हूँ, मैं सैयद जादी हूँ, सदका दे के वापस नहीं लेती। बस एक मरतबा एक ऐसा सर आया, सारी बीबियां ताजीम के लिए खड़ी हुई। बीबी ज़ैनब आगे बढ़ी, कहा लाओ मेरे माजा हुसैन का सर मुझे दे दो, मेरे मजलूम भाई हुसैन का सर मुझे दे दो। सारी बीबियां गिरिया करने लगी। बस एक मरतबा एक नन्हा सा सर आया। जनाबे रबाब ने अपने बुरखे का दामन फैलाया, कहा लाओ मेरे बेटे का सर मुझे दे दो। जैसे ही बीबी रबाब ने असगर का सर देखा, बीबी की नजर के सामने वो सारे जुल्म और सितम आने लगे जो अली असगर पे किए गए हैं। सारे जुल्म नजरों के सामने आने लगे कि कैसे अली असगर के लिए हुसैन पानी मांगते रहे। जब अली असगर को उठाकर हुसैन आए मैदान में, 9 लाख के लश्कर के सामने जाकर गरीब गरीब खड़ा हो गया। हुसैन कहते, बैत का मुतालबा मुझसे है, ये 6 माह का कुरान है, बहते दरिया से इसे थोड़ा सा पानी चाहिए। बेगैरत कहते हैं, पीना खुद है बहाना लाल का देते हो, ये मांगेगा हम देंगे। हुसैन ने यूं असगर का चेहरा देखा। हुसैन की गुर्बत में आवाज आई, असगर मांग ले, असगर बोल ले, असगर ईसा के लिए ईसा मरियम के लिए बोला था, तू फखरे ईसा है, असगर मेरी सदाकत का गवाह बन, असगर बाबा की सच्चाई के लिए बोल। ये कहने के बाद हुसैन के आंसू असगर के चेहरे पे आए। बेजबानी में असगर ने बाबा का चेहरा देख के कहा, बाबा रोता क्यों है। हुसैन ने कहा, तू बोल ले असगर, तो पानी मांग ले असगर, मुझे पता है मेरी माँ ने हक मांगा था मगर इन्होंने नहीं दिया, मेरे बाबा ने मिंबर मांगा था मगर इन्होंने नहीं दिया, मेरे भाई हसन ने कब्र की जगह मांगी थी मगर इन्होंने न दी। आज तक हमने उम्मत से जो भी मांगा नहीं मिला, असगर तू भी मांग ले। अब हुसैन ने असगर को करबला की गर्म रेत पे लिटाया। अब असगर के लब हिले, आवाज आई, मैं प्यासा हूँ। बेशक कत्ल करने हुसैन को आए थे, ये अपने चेहरे पीछे छुपा लिए। रो के कहते, ओ पिसर साद, तूने कहा था कि जवानों से जंग करनी है, ये 6 महीने का बच्चा है, इसका क्या कसूर है? पिसर साद ने फौज में बगावत को फैलती देखी, ये वहां पे गया जहां एक तीरंदाज अपने तीरों को तेज कर रहा था। ये करीब जाके कहता, हुरमला, तुझसे बड़ा तीरंदाज कोई नहीं है, अगर हुसैन का बेटा बोलता रहा हमारी फौज में बगावत फैलती जाएगी, हम जीती हुई जंग हार जाएंगे, जल्दी कर हुसैन के कलाम को कतार कर। इस बेगैरत को जल्दी थी, उसने वो तीर उठाया जो बड़े बड़े जानवरों को गिराने के लिए इस्तेमाल किया जाता था। वो तीर उठाकर कमान में डाला, हाथ कांपा, तीर गिर गया। इसने तीर फिर उठाया फिर गिर गया। पिसर साथ कहता है, तेरा तीर चलता क्यों नहीं है? उर्मला कहता है, मैं तीर चलाने का इरादा करता हूँ, सामने वाले खेमे का पर्दा उठता है, अल्लाह जाने इस बच्चे की माँ है, अल्लाह जाने इस बच्चे की बहन है, सर पे कुरान रख के कहते ना मार, मेरा 6 माह का शहजादा है, ना मार, मेरा 3 दिन का प्यासा। अब हुसैन के हाथों पे असगर है के सामने से हुरमला ने निशाना लिया।
हुसैन ने जालिम को देखा, अली असगर को देखा। हुसैन ने जालिम के तीर को देखा, अली असगर की गर्दन को देखा। बस अजादारों इधर बेगैरत ने तीर छोड़ा, उधर से रबाब खेमे के दर पे आ गई। रबाब की आवाज आई, असगर गाजी को मरना आता था, अकबर को जंग के तरीके आते थे, कासिम को तेज चलाना आता था। असगर तो पहली बार मैदान में गया है, असगर देख तेरे बाबा को तीर न लगे। रबाब कहती असगर ऊंचा हो, तीर ऊंचा आ रहा है। असगर दाएं जा, तीर दाएं जा रहा है। असगर बाबा को तीर न लगे, अली असगर बाबा को तीर न लगे। इधर असगर की गर्दन पे तीर लग के हुसैन की कलाई में पैवस्त हुआ। असगर की आवाज आई, अम्मा माफ कर देना, मेरी गर्दन छोटी थी, जालिम का तीर वजनी था। अम्मा माफ कर देना, मेरी गर्दन छोटी थी, जालिम का तीर वजनी था। असगर की गर्दन से तीर निकल के हुसैन की कलाई से पार हुआ। हुसैन ने बेटे के ऊपर अबा डाल दी। हुसैन रो के कहते असगर, माँ मर जाएगी, असगर बहन मर जाएगी। अली असगर मुझे तीर निकालने दे, असगर मैं तीर निकाल लूं। अली असगर ने आंखें खोली, आवाज आई, बाबा तूने अकबर के सीने से नैजा खींची है, तूने गाजी की आंख से तीर निकाला है। बाबा ऐसे नहीं, पहले दादा इब्राहिम को बुला, दादा इस्माइल को बुला, मदीने से नाना को बुला, नजफ से बाबा को बुला, बकैये से माँ को बुला। हुसैन ने कहा, सारे खड़े देख रहे। असगर ने कहा, बाबा हौसला कर, फिर तीर निकाल ले। अब हुसैन ने असगर को करबला की रेत पे लिटाया, हुसैन ने घुटना करबला की रेत पे रखा, हुसैन ने तीर की नोक पे हाथ डाला। यहाँ दो जख्मी हाथ अली असगर के कमर पे आए। हुसैन ने कहा, कौन है? आवाज आई, दादियों को पोते बड़े प्यारे होते हैं, मैं तेरी माँ जहरा बकैया छोड़ के आई हूँ। हुसैन आहिस्ता तीर निकालना। इधर असगर की गर्दन से तीर निकला, उधर इब्राहिम की आवाज आई, चल इस्माइल वापस चले, ये और है, हम और है। हुसैन खैमे के पीछे गए, हुसैन ने तलवार से कब्र खोदी, हुसैन ने असगर के कुर्ते का दब कफन बनाया। इन बहन भाई का मुकद्दर भी बड़ा अजीब है, शाम में बहन भी कुर्ते में दफन है, करबला में भाई भी कुर्ते में दफन हो रहा है। हुसैन गए पीछे, हुसैन ने तलवार से कब्र खोदी, हुसैन असगर को करबला की रेत पे लिटाया। गर्म रेत थी असगर का चेहरा नरम था। हुसैन ने पांव तक रेत डाली, हुसैन का मुंह सामने, हुसैन ने घुटनों तक रेत डाली, हुसैन का मुंह सामने, हुसैन ने सीने तक रेत डाली, हुसैन का मुंह सामने। अब जो फूल सा चेहरा नजर आया, हुसैन ने अपना चेहरा फेर लिया, रेत को डालना शुरू किया कि करबला में बकैये वाली जहरा की आवाज आई, ओ बाप कभी बेटों की कब्र नहीं बनाते। अब असगर दफन हो गए, हुसैन घोड़े से उतर गए, खैमों को आग लग गई, जालिमों ने सर को गिनना शुरू किया। अब सर नैजों पे सवार हो गए, बेगैरतों ने सर की गिनती शुरू की। पिसर साहब की आवाज आई, मारे 72 थे, मगर सर सिर्फ 71 है, मारे 72 थे, सर 71 है, एक सर कम है, एक एक सर पे हुकूमत मिलनी है, एक एक सर पे दीनार मिलने हैं, एक भी सर करबला में नहीं छोड़ना, मुझे उतने सर चाहिए जितने मारे हैं। एक बेगैरत कहते हैं, मैं देख रहा था हुसैन खैमे के पीछे रेत के टीले पे बेटे की कब्र बना रहा था, पिसरे साहब ने 70 मलून उसके साथ भेजे, उन्होंने उतनी जगह की निशानदानी की, इसने 300 मलून नैजा बरदार भेजे, इसने कहा जमीन पे नैजा मारना शुरू करो, मुझे हुसैन के बेटे का सर चाहिए। इधर ये नैजे जमीन पे मार रहे थे, सकीना कभी गाजी की लाश की तरफ देखती थी, कभी अकबर की लाश की तरफ देखती थी, रो के कहती, चचा गाजी मेरा असगर बचा है, भैया अली अकबर मेरा असगर बचा है, बाबा मेरा असगर बचा है। रबाब तड़प रही थी, ज़ैनब अपनी चादर भूल चुकी थी कि एक हरामज़ादे ने नैजा मारा, नैजा बाहर नहीं आया, अली असगर का बदन बाहर आया, ये नैजे को लेकर बीबियों के सामने आया, कहता है इस बच्चे की माँ कौन है? रबाब खड़ी हुई, इसने रबाब के सामने जेब से खंजर निकाला, रबाब के सामने असगर के सरोतन में जुदाई की, रबाब तड़पती रह गई। अल्लाह लानतुल्लाह अलल कौम ज़ालिमीन। मातम हुसैन। रो रही है सोच कर, रो रही है सोच कर, मुलबनी ये नाज़ की, असगर पे शीर ज
आपकी तस्वीर टुकड़े हो गई है यारी असगरे शीर जैसी कब्र है अब्बास की असगरे बेशीर जैसी कब्र है अब्बास की कौन लड़ सकता था उससे किसमें था इतना सुनती हूँ नौलाख ने मारा है उसको घेर कर लाश भी उसकी सलामत गज में रहने लगी असगरे बेशीर जैसी कब्र है अब्बास की असगरे बेशीर जैसी कब्र क्या करो कामत थी उसकी ये उसे मालूम था एक गठड़ी में सिमट कर कैसे आसिम आ गया